बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम वियर्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। वियर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ आप ठीक होंगे। वियर्स, आज मैं आपको कोफर प्लस टैबलेट का मुकम्मल रिव्यू दूंगा जो बलगमी खांसी, खुशक खांसी, गले की खराश, गले की सूजन और दमा के लिए बहुत ही मुफीद टैबलेट है। कोफर प्लस टैबलेट किन कंडीशन में इस्तेमाल की जाती है, इसके फ़ायदे और नुकसान क्या हैं, इसके कॉन्ट्रा इंडिकेशन क्या हैं, ये सब कुछ मैं आपको वीडियो में बताऊंगा। भैया, सबसे पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, मेरा चैनल मेडिकोज इन्फो सब्सक्राइब करें। भैया, बात करते हैं कोफर प्लस टैबलेट की पैकेजिंग की, तो इसके एक पैक में 6 स्ट्रिप होती हैं और हर स्ट्रिप में 9 टैबलेट्स होती हैं और इसकी कीमत 610 रुपये है। ये हिल्टन कंपनी की प्रोडक्ट है जो किसी भी मेडिकल स्टोर और फार्मेसी स्टोर से आसानी से मिल जाती है। वियर्स, बात करते हैं कोफर प्लस टैबलेट की फार्मूलेशन की, तो इसकी फार्मूलेशन में एक्टिव इंग्रेडिएंट्स आईवी लीव एक्सट्रैक्ट, थाइम और ल्यूकोराइस होता है। थाइम में बहुत सारे मल्टी विटामिन्स और मिनरल्स होते हैं जो हमारी सेहत के लिए बहुत ही मुफीद है। थाइम में विटामिन सी काफ़ी मकदार में होता है जो हमारी इम्यूनिटी सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करता है और ल्यूकोराइस एक एंटीऑक्सीडेंट और एक एंटी इन्फ्लामेटरी है जो सांस की नालियों की सूजन और गले की सूजन वगैरह को ख़त्म करती है। ये हनी और लेमन फ्लेवर में दस्तयाब होती है जो एक खुशगवार फ्लेवर है। यस, बात करते हैं कोफर प्लस टैबलेट का सही तरीका इस्तेमाल और खुराक की, तो कोफर प्लस टैबलेट बड़े दिन में 3 टैबलेट यानी कि 1 टैबलेट सुबह, 1 टैबलेट दोपहर और 1 टैबलेट शाम इस्तेमाल करें। और छोटे जिनकी उम्र 7 साल से 15 साल है वो दिन में 2 टैबलेट यानी कि 1 टैबलेट सुबह और 1 टैबलेट शाम इस्तेमाल करें और टैबलेट को चूज़ कर इस्तेमाल करना है। वियर्स, बात करते हैं कोफर प्लस टैबलेट को किन कंडीशन में इस्तेमाल किया जाता है और इसके फ़ायदे क्या हैं। कोफर प्लस टैबलेट का मेन इस्तेमाल बलगमी खांसी के लिए है। ऐसे लोग जिनको बलगमी खांसी है, कोफर प्लस टैबलेट के इस्तेमाल से आपकी बलगम ख़त्म हो जाएगी और आपके फेफड़ों की एयरवेज खुल जाएंगी जिसकी वजह से आपकी खांसी ख़त्म हो जाएगी। इसके अलावा अगर किसी को खुश्क खांसी है तो खुश्क खांसी में भी कोफर प्लस टैबलेट बहुत ही मुफीद है। इसके अलावा अपर रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन यानी कि फेफड़ों की नाली में कोई इन्फेक्शन हो जाए, इसके लिए भी कोफर प्लस टैबलेट बहुत ही मुफीद है। इसके अलावा ऐसे लोग जिनको सांस लेने में तकलीफ़ होती है, सांस की तकलीफ़ ब्रोंकाइटिस की वजह से होती है, ब्रोंकाइटिस में इन्फ्लेमेशन की वजह से या बलगम के जम जाने की वजह से ब्रोंकाइटिस यानी कि सांस की नालियाँ तंग हो जाती है जिसकी वजह से सांस लेने में दुश्वारी होती है। कोफर प्लस टैबलेट बलगम को ख़त्म करती है और सांस की नालियाँ यानी कि एयरवेज की इन्फ्लेमेशन को ख़त्म करती हैं। सांस की नालियाँ खुल जाती हैं जिसकी वजह से सांस लेने में आसानी पैदा होती है। इसके अलावा कोफर प्लस टैबलेट गले में ख़राश, गले में सूजन या गले में कोई ज़ख़म वगैरह हो जाए तो इस कंडीशन में भी बहुत ही मुफीद है। कोफर प्लस टैबलेट दमा के मरीज़ के लिए बहुत ही मुफीद है। ऐसे लोग जिनको कोई दमा का अटैक हो चुका है इनके लिए कोफर प्लस टैबलेट बहुत ही मुफीद है। इन शॉर्ट, कोफर प्लस टैबलेट बलगमी खांसी, खुशक खांसी, गले की खराश, गले की सूजन और दमा के लिए बहुत ही मुफीद टैबलेट है। वियर्स, बात करते हैं कोफर प्लस टैबलेट के नुकसानात की, तो इसके कोई ख़ास नुकसानात नहीं है मगर इसकी ओवरडोज लेने से आपको कुछ मामूली से नुकसानात हो सकते हैं, जैसा कि आपको बदहज़मी हो सकती है, आपको न्यूज़िया हो सकता है, आपको वोमिटिंग हो सकती है। यस, बात करते हैं कोफर प्लस टैबलेट के कॉन्ट्रा इंडिकेशन की। ऐसे मरीज़ जिनको कोफर प्लस टैबलेट के किसी भी वजह से कोई भी एलर्जी है, कोफर प्लस टैबलेट हरगज़ इस्तेमाल ना करें और बच्चे जिनकी उम्र 7 साल से कम है वो भी कोफर प्लस टैबलेट हरगज़ इस्तेमाल ना करें। यस, ये था कोफर प्लस टैबलेट का मुकम्मल रिव्यू। उम्मीद करता हूँ मेरी ये वीडियो आपको अच्छी लगेगी। मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स करें और मेडिसन के मतलब इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए मेरा चैनल मेडिकोज इन्फो सब्सक्राइब करें ताकि मेरी हर नई वीडियो आप तक हर वक्त पहुंच सके। मिलते हैं एक नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।